दोस्तों, देव टेक्निकल ट्रिक्स में आपका स्वागत है। आज का ये सेट है जियो का। कोई भी हो, अगर चार्जिंग जैक लगाना हो तो कैसे लगाएं। चार्जिंग जैक ऐसे लगाते हैं कई टेक्नीशियन तो जल्दी ख़राब हो जाता है। तो इसको कैसे लगाएं अच्छी तरह से जो ख़राब ना हो। ये जियो का सेट है। कई दुकानदार से यही कंप्लेन आता है, कस्टमर से यही कंप्लेन करते हैं कि चार्जिंग जैक जल्दी ख़राब हो जा रहा है। तो इसका सही तरीका ये है। देखिए, हम लोग इस तरह का चार्जिंग सॉकेट लगाना चाहिए जियो में। ये वाला पीछे की साइड, ये वाला जो ये भी ठीक से होल में लग सके, अच्छी पकड़ बनी रहे। और इसको क्या करना है, इस चार्जिंग जैक के नीचे यहाँ पर थोड़ा सोल्डरिंग कर देना है, जो कि इस साइड पर जो पॉइंट है यहाँ पर ठीक से लग सके। तो इसको पहले हम सोल्डरिंग आयरन से रिसोल्ड कर लेते हैं। इसको इस तरह रिसोल्व कर लेना है सभी पॉइंट को। और यह जो ग्राउंड पॉइंट है इसको भी रिसोल्व करना है। तभी ये चार्जिंग जैक अच्छी पकड़ बनी रहेगा। जो लोग नए हैं सब्सक्राइब कर दीजिए, चैनल को लाइक करना ना भूलें, बेल आइकन को भी दबा दीजिए, आने वाले सभी वीडियो आप तक पहुंच सके। इस तरह से रिसोल्व कर लेना है। उसके बाद इसे लगाना है। हीट 350 और AR 4। इसे इस तरह हीट देना है। और उसके बाद चार्जिंग जैक को लगाना है। थोड़ा पकड़ के भी रखना है इसको, ताकि सही तरह से लग पाए। उसके बाद क्या करना है, देखिए, ये जो साइड में जो पिन है इसको भी रिसोल्ड करना है। दोनों साइड से अच्छी तरह से पेस्ट लगा के रिसोल्ड करना है, फ्लॉक्स लगा के।
दोनों साइड को अच्छी तरह से रिसोल्व करना पड़ेगा ताकि अच्छी तरह से इसका चार्जिंग जैक पकड़ बनी रहे। ये पूरी तरह से रिसोल्व हो गया है और इसका बॉडी ग्राउंड से भी अच्छी तरह से लग गया है। उसके बाद पीछे में जो पॉइंट है, बॉडी का पॉइंट, बॉडी से निकल के जो ग्राउंड में पॉइंट आता है उसको भी रिसोल्व करना है। देखो तो इधर से मिलवा के दोनों साइड रिसोल्व करना पड़ेगा। ये दोनों साइड रिसोल्व हो गया है। और जो चार्जिंग सेट हम लगाते हैं उसका सभी पॉइंट को भी लगाना ज़रूरी है। अगर DPDM कनेक्ट नहीं होगा तो ये फेक चार्जिंग का प्रॉब्लम आएगा। 50% से ज़्यादा नहीं होगा, 20-30% से ज़्यादा नहीं होगा। तो सभी पॉइंट को ठीक से रिसोल्व करके लगाना है, ये ज़रूरी है। खाली पॉजिटिव और नेगेटिव पॉइंट लगा देने से काम नहीं बनेगा। इसका पॉजिटिव पॉइंट के पास जो DP पॉइंट है, DPDM, ये सभी पॉइंट को अच्छी तरह से सोल्व करना है। थैंक्स फॉर वॉचिंग माय वीडियो। प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर।